दोस्तों देख लो साउंड, चौंकने वाला, हंसने वाला, कॉमेडी, लाइक करने वाला, देख लो गाना भी आ रहा है। फ्री में मिलेगा आपको साउंड इफेक्ट, कोई कॉपीराइट नहीं, कुछ भी आपको यूट्यूब से कोई कॉपीराइट नहीं देगा। क्यों? ये मैंने न्यू फीचर का जो है कि साउंड, कोई सा भी साउंड इफेक्ट, जैसे कॉमेडी का हो, फनी का हो, चाहे टेक्नोलॉजी का हो, कोई सा भी साउंड इफेक्ट आपको एकदम मुफ्त में मिलने वाला, मान लीजिए फ्री में मिलने वाला है। उसमें 1 रुपया या मतलब एक कॉपीराइट क्लाइम का भी नहीं आएगा ऑप्शन, और डिक्लेयर वो फ्री में मिलेगा, उसमें 1 रुपया भी खर्चा नहीं करना पड़ेगा। तो ये साउंड इफेक्ट कहाँ से और कैसे मिलेगा, मैं यही बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लेके करते हैं स्टार्ट। अगर वीडियो में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं, यहाँ से डन बैक आ जाते हैं। अब यहाँ से आपको यहाँ से जाना कहाँ है, आपको यहाँ से डायरेक्टली गूगल पे आना है। गूगल पे आके आपको क्या लिखना है, यहाँ पे लिखना है आपको माई इंस्टेंट इंडिया, जो कि मैंने पहले ही सर्च करके रखा है, जो यहाँ पे आपको ऊपर में दिख रहा होगा ये वाला। इसको आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के साथ ही आपको देख लीजिए, फर्स्ट में आपको एक इंडिया का साउंड कोड आ जाता है, ट्रेंडिंग साउंड, फनी सॉन्ग आ जाता, शॉर्ट आ जाता, साउंड आ जाता है। इसमें आपको कोई भी सिलेक्ट कर लेना है, जैसे मैंने फर्स्ट वाला में सिलेक्ट किया। फर्स्ट वाला सिलेक्ट करते ही देख, और डायरेक्टली आप बहुत सारा साउंड आ जाएगा आपके पास। देख लीजिए सामने में ये भी आ गया है, सामने में आपको दिख रहा होगा। और इसमें जो भी भारतीय साउंड है ये, तो इसमें देखिए गाना बजेगा, अभी गाना बजना स्टार्ट हो गया। और फिर ये पानी के नीचे भारतीय का देख लीजिए, देखिए साउंड आ गया। और देन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सर्च का ऑप्शन, ये वाला ऊपर में जो सर्च का ऑप्शन है, वो सर्च पे आपको क्लिक करना है। आपको जो साउंड चाहिए, जैसा भी साउंड चाहिए, यहाँ पे मैंने साउंड कर लेता हूँ कॉमेडी। यहाँ पे मैं सर्च किया है कॉमेडी। कॉमेडी करने के बाद आपको देख लीजिए बहुत सारा साउंड आ जाता है। कितना साउंड है देख लीजिए दोस्तों, कितना साउंड है, कितना साउंड आ जा रहा है एक बार में, कितना साउंड आ जा रहा है। जो साउंड टिपेंगे वो अच्छा मिलेगा आपको, देखिएगा इस यहाँ देखिए आ रहा है, चौंकने वाला भी साउंड आ रहा है। तो गाइस इस तरह आप जाके फ्री में साउंड इफेक्ट ले सकते हैं, और यूट्यूब से बिना डाउनलोड किए आप कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा एक बार, क्योंकि आपको इसी तरीके का वीडियो हम लाते रहेंगे बीच बीच में। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा, तो मेरा वीडियो जब अपलोड होगा आपके पास आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।